عيل سوي رقصة بيا جيب لي واحد كرك يلا بيا طق سيارة بوليس يلا يلا سوي رقصة ثانية رقصة البطريق ولا ستة في مان يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رق। तो देखा आप सभी ने कैसे एक किंगफिशर जिसे हम रामचरैया भी कहते हैं, एक दुर्लभ पक्षी ने कितनी रफ्तार से अपना शिकार किया। ये एक आज दृश्य आज हमारी गौशाला का है जिसे हमने सुबह सुबह अपने कैमरे में कैद किया है। ऐसे ही मिनी ब्लॉग के लिए हमें फॉलो करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। जय गौ माता, जय गौ।